अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुजाहिद फ्रॉम नवीद गेम। आज हमारे साथ अवेलेबल है DJI Mini 3 फ्लाई मोड कॉम्बो विथ RC कंट्रोलर। ये नया ड्रोन जो है हमारे साथ अवेलेबल है DJI Mini 3 फ्लाई मोड कॉम्बो प्लस DJI RC कंट्रोलर स्मार्ट कंट्रोलर के साथ। प्रीवियस मॉडल जो था वो DJI Mini 1, सबसे ज़्यादा जो चला है वो Mini 2 कॉम्बो था। और ये उसमें नया ड्रोन आ चुका है DJI Mini 3 फ्लाई मोड कॉम्बो विथ RC कंट्रोलर, विथ RC स्मार्ट कंट्रोलर के ये कॉम्बो सेट है विथ RC स्मार्ट कंट्रोलर। इसके साथ दो एक्स्ट्रा बैटरीज, प्रोपेलर, चार्जिंग किट। आज हम अनबॉक्स कर लेंगे DJI Mini 3 फ्लाई मोड कॉम्बो प्लस DJI RC कंट्रोलर। लेट्स स्टार्ट द अनबॉक्सिंग वीडियो। चलते हैं इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ। ये रहा हमारी ड्रोन। इन द बॉक्स वी हैव द बैग, कैरियंग केस इसका। ये रहा इसकी कैरियंग। कॉम्बो सेट में जो है ये कैरियंग बैग भी एक्स्ट्रा आ रहा है कॉम्बो सेट में। इसको करते हैं ओपन। इन द कैरियंग बैग वी हैव, ये रहा स्मार्ट कंट्रोलर, RC स्मार्ट कंट्रोलर। इसके साथ जो है RC स्मार्ट कंट्रोलर भी है। ये लेटेस्ट RC कंट्रोलर है। और इसमें जो है अपनी केबल्स, और ये रहा बैटरी पैक, और इसमें दो एक्स्ट्रा बैटरीज, बैटरी हब। इसमें आप तीनों बैटरी एक साथ पे आप चार्ज कर सकते हो। और इसमें ये बैटरी जो है दो एक्स्ट्रा बैटरीज है, और एक बैटरी जो है वो ड्रोन के अंदर है। और ये रहा द ड्रोन इटसेल्फ। ये रहा हमारी DJI Mini 3 नया ड्रोन, DJI Mini 3। इसको ओपन करते हैं। ये रहा द ड्रोन इटसेल्फ, और एक्स्ट्रा बैटरी जो है ये इसके अंदर है। सही रहा। अगर इसकी स्पैक्स के बारे में हम बात कर ले तो इसकी कैमरा जो है वो 12 मेगापिक्सल कैमरा है। और वीडियो रेजोल्यूशन जो है वो 4K पे 30 FPS पे, और 4K पे 60 FPS आपको वीडियो ट्रांसमिशन देगा ये। DJI हैज़ एक्सटेंडेड द बैटरी टाइम। इसकी बैटरी टाइमिंग जो है वो 38 मिनट्स का बैटरी टाइम है ये। इसकी रेंज जो है वो 10 किलोमीटर है। ये रहा DJI Mini 3 फ्लाई मोड कॉम्बो विथ RC स्मार्ट कंट्रोलर के साथ। ये अवेलेबल है आज नवीद गेम्स। अगर आपको चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। हमारी व्हाट्सएप नंबर, शॉप एड्रेस जो है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। हमारी डिलीवरी भी अवेलेबल है ऑल अराउंड पाकिस्तान। थैंक यू, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। बस।